द ग्रेटर सेज ग्रॉस। ग्रेटर सेज ग्रॉस नॉर्थ अमेरिका का सबसे बड़ा पक्षी है, जिसे ग्रॉस बर्ड के नाम से भी जाना जाता है। सन 2000 से पहले इन्हें एक नॉर्मल पक्षी ही कहा जाता था, जिन्हें पहले ग्रॉस पक्षी कहते थे। लेकिन सन 2000 के बाद इस बर्ड की एक अलग ही प्रजाति बनाई गई, जिन्हें अमेरिका में सबसे ग्रेटेस्ट बर्ड माना जाने लगा। फिर बाद में इनका नाम द ग्रेटर सेज ग्रॉस रखा गया। द ग्रेटर सेज ग्रॉस लंबाई में 80 सेंटीमीटर तो ऊंचाई में 70 सेंटीमीटर तक हो सकते हैं। इसी के साथ इनका वजन 3 किलोग्राम तक हो सकता है और इनके पैरों की उंगलियों से लेकर उनकी पूंछ तक सब कुछ नुकीला होता है। इस बर्ड का सामने का भाग बाकियों से बड़ा या अलग और आकर्षित होता है, जिसकी मदद से यह फीमेल बर्ड को अपनी ओर आकर्षित करता है। यह अपनी पेट की 2 थैलियों को अंदर बाहर करके प्रदर्शन करता है, जिससे फीमेल बर्ड इनके तरफ आकर्षित होती है। और हम दावे के साथ यह कह सकते हैं कि इस तरह का बर्ड आपने शायद ही इससे पहले देखा हो।